गुड इवनिंग। अभी मैं लद्दाख के रास्ते में हूँ। ये बाइकर्स आ रहे हैं जो बारालाचा पास की ओर बढ़ रहे हैं। हम सुबह जल्दी बारालाचा की तरफ निकलेंगे। ये देखिए ये व्यू। यहाँ अभी हमारा नाइट स्टे होगा। ये टेंट हमने रेंट पे लिया है और ये हमारी गाड़ी जिससे हम राजस्थान से यहाँ पहुँचे हैं। बहुत अच्छी सर्विस दे रही है जिम्मी मारुति की, धन्यवाद। 4x4 गाड़ी है ये, बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है इसका। यहाँ पर हिमालय की वादियों में हमने काजा, स्पीति, शिमला, मनाली होते हुए हम यहाँ तक पहुँच गए हैं। कल सुबह अर्ली मॉर्निंग हम बारालाचा पहुँचेंगे। सामने बागा नदी बह रही है, बहुत ठंडा पानी है, हवा काफ़ी तेज़ चल रही है, ये देखिए। और रोड बिल्कुल सुनसान हो चुका है, शाम का समय है। ये जिस्पा डायरी रेस्टोरेंट है जिस पे हम सुबह अभी हम डालेंगे और सुबह का नाश्ता लेंगे यहाँ जिस्पा डायरीज पे। इस शानदार लोकेशन पे है और बहुत ज़्यादा ठंड होने की वजह से कुछ आवाज़ स्पष्ट नहीं हो पा रही है। तो अब मैं टेंट की ओर बढ़ता हूँ। ये देखिए आप लोकेशन, बहुत शानदार लोकेशन पे है। धन्यवाद, देखते रहिए। आगे का हाल आपको कल बताता हूँ। जय हिंद, जय भारत।